अभी इसकी खोलने की शुरुआत हुई। यहाँ पर 3 गाय हैं। एक गाय थी, उसकी माँ एक्सपायर हो गई है और एक बछड़ा है अभी। और ये देख लीजिए, ये गाय अभी 20 लीटर दूध देती है। ये गाय 18 लीटर पे है। और ना ये गाय ये भी 20 लीटर देती है। और ये छठवीं वो भी 1 महीने की गाभिन है। ये भी 5 महीने की गाय है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये उसकी बछिया है। और ये देखिए, हम लोग यहाँ पर कूलर भी लगा के रखे हैं। अब 16,000 का ये कूलर है। और आइए यहाँ पर आपको इन लोग के बछड़े को दिखाते हैं। देखिए, ये बड़ी वाली गाय का ये बछिया है, देख सकते हैं आप। ये देखिए कितनी उसी की नस्ल की है। और ये देखिए, ये बछड़ा उस गाय का है। ये भी उसके नहीं अच्छे ये पेवर है। अभी ये फिजिशियन है। अभी बाकी रहा तो इसकी माँ तो गुजर गई है बेचारे, अभी अकेला हो गया है। चोकर में पानी मिला के एकदम दरिया उरिया फिट करके हम इन लोग को खिलाते हैं। और यहाँ पर इन लोग का अब जितना लीटर दूध होता है, 30-35 लीटर होता है, उस दूध को हम लोग डेयरी पे सेल कर देते हैं। और यहाँ पर इन लोग का फैट आता है 40-45 रुपये। और यहाँ पर इन गायों का बहुत इन लोग का हेल्थ थोड़ा कम है, पर यहाँ लोग दूध बढ़ा दे रही हैं। 2 दांत के हैं। और ये पहले सब लोग बाछी हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ भूसा भी खत्म होने वाला है, पर उस घर रखा है अभी हम लोग। आइए आपको दिखाते हैं क्या ये चोकर है। ये दरिया है। ये भी देखिए, ये कपिला, ये छोटा वाला कपिला नहीं होता है वो है। अभी दरिया भी उस घर है। हम लोग अब ये इतना ही वीडियो है। अब डेयरी बढ़ेगा, आपको और वीडियो भेजेंगे। राधे राधे। लाइक करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट करें।